क्या आपने कभी सोचा है कि वॉशिंग मशीन हमारे कपड़ों से इतनी आसानी से गंदगी कैसे निकाल देती है? वॉशिंग मशीन एक स्मार्ट घरेलू उपकरण है जो कपड़ों को साफ करने के लिए पानी, डिटर्जेंट और घूमने की शक्ति सेंट्रीफ्यूगल फोर्स का उपयोग करती है। सबसे पहले मशीन में पानी और डिटर्जेंट मिलाया जाता है। फिर ड्रम घूमना शुरू करता है जिससे कपड़े आपस में रगड़ खाते हैं और गंदगी निकल जाती है। इसके बाद मशीन गंदा पानी निकाल देती है और साफ पानी से रिंस करती है। अंत में स्पिन मोड में ड्रम तेजी से घूमता है जिससे कपड़ों का पानी निचुड़ जाता है और वो लगभग सूख जाते हैं। अगर आपको ये जानकारी उपयोगी लगी तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आप रोज ऐसे ही दिमाग खोल देने वाले फैक्ट्स जान सकें।